हेलो गाइस, तो देख सकते हैं यहाँ का कितना भीड़ है। ये कोई मेला नहीं लगा है, यहाँ बच्चों को ट्रेनिंग दिया जा रहा है। ठीक है, देखिए अभी से इन लोगों को ट्रेनिंग दे रहा है। और हेलो गाइस, तो देख सकते हैं यहाँ का कितना भीड़ है। ये कोई मेला नहीं लगा है, यहाँ बच्चों को ट्रेनिंग दिया जा रहा है। ठीक है, देखिए अभी से इन लोगों को ट्रेनिंग दे रहा है। और